Hello, infinite beings of the light। मैं हूँ खुश रोज़ द थर्ड अलकमी। एंड गाइस, एक बार फिर हम लोग यहाँ हैं इन द हार्ट ऑफ मदर अर्थ एंड सराउंडेड बाय द मदर नेचर। एंड गाइस, आज मैं बात करने जा रहा हूँ अबाउट हाउ टू अनप्लग योरसेल्फ फ्रॉम द मैट्रिक्स। मैट्रिक्स से, माया से, सपनों की दुनिया से खुद को अनप्लग्ड कैसे करें। गाइस, आप तो जानते ही होंगे कि मैट्रिक्स क्या है। अगर नहीं जानते हैं देन यू आर स्लीपिंग इन द मैट्रिक्स। आप माया में सो रहे हो, आप माया में सो रहे हो, इसलिए मैट्रिक्स का कॉन्सेप्ट आपको पता नहीं है। लेकिन आई एम नॉट जजिंग यू। मैं भी एक टाइम में सोया हुआ था माया में। एक तो जो सोया हुआ है उसके लिए कोई बात नहीं है, लेकिन हार्ड तब होता है जब हम मैट्रिक्स से प्लग्ड रहते हैं। और बहुत सारे लोग मैट्रिक्स से प्लग्ड हैं, और मैट्रिक्स से आप प्लग्ड हो तो इसका मतलब है जो आप देख रहे हो दुनिया में 3D इल्यूजन वर्ल्ड में जो देख रहे हो, इंसान माया से इतना अटैच्ड है कि उसे लग रहा है बस यही है, इससे बाहर कुछ नहीं है। 3D बॉक्स से बाहर कुछ नहीं है। तो खुद को अनप्लग्ड कैसे करें माया से। आपने गाना सुना होगा भाई, अनप्लग्ड। इसका मतलब होता है सिंपल सा, जैसे कि किसी मूवी को आप उठा के देख लो। चलो सुल्तान का ही गाना सुन लो, जग घूमिया थारे जैसा न कोई, जो नेहा कोई सिंगर है गाई है। उसका एक अपना वर्जन है, वो हुआ अनप्लग्ड की मूवी से बाहर। तो देखो, ये भी सिंपल सा एग्जांपल है। तो उसी तरह हमें 3D मूवी से बाहर होना है, लेकिन 3D मूवी से बाहर कैसे होंगे। ये वर्ल्ड ही भाई 3D इल्यूजन वर्ल्ड है, ये वर्ल्ड ही माया है, ये वर्ल्ड ही इल्यूजन है। तो इससे कैसे बाहर होंगे? हो सकते हैं भाई। वी आर स्पिरिचुअल बीइंग्स, वी आर मल्टी डायमेंशनल बीइंग्स हैविंग ह्यूमन एक्सपीरियंस। मैट्रिक्स से अनप्लग्ड का मतलब है भाई, देखो प्लग्ड कहाँ है। यहाँ से आपके ऊपर, जैसे आपके माइंड में कॉन्सेप्ट होगा कि यहाँ से मैं प्लग्ड हूँ, मतलब 360 डिग्री से यहाँ से मुझे लग रहा है कि देखा जा रहा है नेगेटिव फोर्स, ये वो, गवर्नमेंट, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, माँ बाप, मतलब बहुत तरीके से लग रहा है कि आपको यहाँ प्लग्ड है इंसान द्वारा। आपका ये कॉन्सेप्ट है। लेकिन अनप्लग्ड का मतलब हुआ यहाँ से जुड़ना। यश, देखो यही डिफरेंस है प्लग्ड एंड अनप्लग्ड में। सो गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ ज़्यादा नहीं, बस 2 पावरफुल सीक्रेट शेयर करने जा रहा हूँ मैट्रिक्स से खुद को अनप्लग्ड करने का। सो लेट्स गेट स्टार्टेड, बट फर्स्ट टेक अ डीप breathe in that beautiful prana. Yeah, baby, yeah, baby, yeah. The first secret to unplug yourself from the matrix: realize that you are a slave. ये रियलाइज़ करें कि आप एक गुलाम हो, और इसे रियलाइज़ करना बहुत ही एम्पावरिंग है, बहुत ही एम्पावरिंग है। आई एक्सेप्ट दैट आई एम अ स्लेव। अब इसमें एग्जामिन करना है कि हम आखिर किसके स्लेव हैं, हम आखिर किसके गुलाम हैं।
आप भाई देखते होंगे बहुत सारे नए नए जो हमारे मतलब हम जैसे कम्युनिटी में लोग आए हैं, जो स्पिरिचुअल लीडर्स हैं, स्पिरिचुअल टीचर्स हैं, या नए नए जो कंटेंट क्रिएटर्स आए हैं, वो आपको बताएंगे 11 के बारे में। 1111 1111 1111 बताएंगे। 1111 इज़ द गेटवे ऑफ स्पिरिचुअलिटी। 1111 गेटवे है। आप 1111 देख रहे हो तो आप माया से जाग रहे हो, आप मैट्रिक्स से जाग रहे हो। 1111 पे बहुत सारे भाई आप वीडियोस को देखते होंगे यूट्यूब में। भाई भी आपका बनाया है लेकिन अलग लेवल है भाई का। तो वही 1111 जो है भाई, वही 1111 को भी हटाओ, हमें 11 को समझना है कि हम जब इस एग्जिस्टेंस में आए, माँ के गर्भ से निकले, हम क्या थे भाई? वोचर। हमारी ये फर्स्ट आई है, मस्तक मणि। बाद में पता चला ये थर्ड आई है, लेकिन ये एक्चुअल में फर्स्ट आई है। हम यहीं से एग्जिस्टेंस को देखते हैं। इमेजिनेशन देख यहाँ से रहे हैं, लेकिन यहाँ से बन रहा है चीज़ें हमारे माइंड में, हमारी दुनिया बन रही है। तो हम प्रिंस या प्रिंसेस के मोड में थे कि हमें तो कुछ नहीं करना है, मज़े से भाई सब प्यार कर रहे हैं, माँ बाप हैं, बड़े भाई बहन हैं, या फैमिली मेम्बर में और सब लोग हैं, जहाँ भी जा रहे हैं प्यार मिल रहा है, पढ़ाई कर रहे हैं। मतलब जिसके माँ बाप जिस हिसाब से हैं, बड़े शहरों में जाके पढ़ाई कर रहे हैं, बड़े कॉलेज में जाके पढ़ाई कर रहे हैं, बहुत सारा खर्चा मिल रहा है। तो प्रिंस या प्रिंसेस मोड में थे। लेकिन ज़िंदगी के टाइमलाइन में एक ऐसा वक्त आता है जब हमें रियलाइज़ होता है कि हम तो गुलाम हैं। वही 1 से 11 तक जाना। तो मैंने जो बोला, बहुत सारे लोग माया में सो रहे हैं, वो एग्जामिन ही नहीं कर रहे हैं, उसे रियलाइज ही नहीं है। यस, बहुत सारे ह्यूमन बींग्स को रियलाइज ही नहीं कि वो गुलाम है। और जो फैक्ट है कि यही प्रोसेस ही है। यस, सुभाष चंद्र बोस का भी एक लाइन है, फ्रीडम इज नॉट गिवन, इट हैज़ टू टेकन। इसे हमें लेना पड़ता है, जैसे लें, लड़के लें, जिस भी प्रोसेस से लें, लेकिन आज़ादी हमें विरासत में नहीं मिली है। तो सेम हर एक ह्यूमन बीइंग के साथ है भाई। अमीर गरीब, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, इंडियन पाकिस्तानी अमेरिकन, हर किसी के साथ ये प्रोसेस है। अब बाकी सिंपल प्रोसेस वही जो कार्ड हम लोग खेलते हैं। 1 में भाई इक्का रहता है और 11 नंबर पे जय गुलाम। तो अभी हमें रियलाइज़ करना है कि हम एक गुलाम हैं, लेकिन हमें ट्रू एग्जामिन करके ये रियलाइज़ करना होगा कि हम आखिर किसके गुलाम हैं। क्या हम अपने माँ बाप के गुलाम हुए? वो पढ़ाए लिखाए, वो भी एक कॉन्सेप्ट है। या फिर हम देखें, ये हमारी गांव है, हमारा शहर है, हमारा स्टेट है, हमारा कंट्री है, क्या हम उसके गुलाम हैं? हमें उससे ही मिल रहा है? या जो सिस्टम है जो हमें कंट्रोल करना चाह रही है, क्या हम उसके गुलाम हैं? क्या हम अपने रिलीजन के गुलाम हैं? हम आखिर किसके गुलाम हैं? मुझे जो ट्रू रियलाइजेशन है भाई, 11 नंबर पे आप जाओगे तो यूनिवर्सल प्रिंसिपल को समझोगे। आप रियलाइज़ करोगे कि ऐसे ही चीज़ें होते हुए आई है अनंत काल से। हम लोग मूवीज़ में भाई किंग्स लोग को भी देखे हैं कि किंग होता है, सेनापति होता है, तो रियल लाइफ में वही प्रोसेस है। तो अभी हमें समझना है कि हम सब भाई एक मालिक के, लॉर्ड के गुलाम हैं, परमात्मा के, अल्लाह के गुलाम हैं। ये रियलाइजेशन होना चाहिए। वही जब उसके कला को आप देखोगे, अब भाई डॉग एंड बिच को देखते हो, अब बोलोगे उसे क्यों जिंदगी दिया गया है? वही गुलामी करने के लिए, चौकीदारी करने के लिए, और मजा आ रहा है जीने में। यस,
तो क्या आपको मज़ा नहीं आ रहा है जीने में? ज़िंदगी आ ही रहा होगा। ये अंत एग्जामिन है। यश, जो डॉग एंड बीज की एजुकेशन है वो अंत एग्जामिन है। लोग बोलते हैं यूनिवर्स का निर्माण कैसे हुआ? बोला जाता है ना भाई, बिग बैंग थ्योरी। देखो ऐसे निर्माण हुआ, बस ऐसे ही। मकतूब, इट इज़ रिटेन, ये लोग रियलाइज़ कर रहे हैं। मेरे मास्टर भी एक वीडियो लेके आए, इट्स एंडिंग, इट इज़ रिटेन। यस, कि उतना कोई नहीं जान पाया भाई। मकतूब ये बस जानो कि ये ऊपर अल्लाह नीचे धरती का संगम है और उसी का है, तो हम उसके गुलाम बनेंगे। अभी तो उसके आप गुलाम बनोगे भाई, फिर वो गाइड करेंगे परमात्मा अल्लाह की इस मैट्रिक्स में हम कैसे चलें, माया में कैसे चलें। सो सबसे पहले ये रियलाइज़ करें कि भाई आप गुलाम हो, लेकिन ट्रू एग्जामिन करें कि आप किसके गुलाम हो। यश, मैं अपने माँ बाप का भी गुलाम नहीं हूँ। गुलाम तो हूँ भाई, अभी चवन्नी नहीं कमाया, उसी घर का खाया हूँ, 28 ईयर का हूँ। लेकिन ट्रू एग्जामिन क्या, तो पता चला क्या भाई, परमात्मा का, अल्लाह का गुलाम हूँ। यश, सो ट्रू एग्जामिन करें और रियलाइज करें कि आप एक गुलाम हो। यस यह फर्स्ट स्टेप। 11-11 इज द गेटवे का डीपर मीनिंग यही है। द सेकेंड सीक्रेट टू अनप्लग योरसेल्फ फ्रॉम द मैट्रिक्स, ओपन योर चक्रास। यस, अपने चक्रों को जागृत करें। ये ज़्यादा जरूरी है भाई। यस, इसमें आप पूरे सिस्टम को समझ जाओगे। जैसे वर्ल्ड का सिस्टम है, वैसे हमारे फिजिकल बॉडी का सिस्टम है। 7th चक्रास हैं। आप तो इतना जानते ही होंगे भाई, मेरे वीडियो को देख रहे हो तो आपको पता ही होगा। 7 चक्रास होते हैं ह्यूमन बॉडी में। फर्स्ट होता है रूट चक्रा, सेकंड होता है सैक्रल चक्रा, थर्ड होता है सोलर प्लेक्सस चक्रा, फोर्थ होता है हार्ट चक्रा, फिफ्थ होता है थ्रोट चक्रा, सिक्स्थ होता है थर्ड आई चक्रा एंड 7th होता है क्राउन चक्रा। तो इन चक्रों को आप ओपन कर लोगे तो आप भाई, मैं दावा करता हूँ, मैट्रिक्स से अनप्लग्ड हो जाओगे। चक्रा, इसका जो सिंपल मतलब होता है भाई व्हील, मतलब कि वहाँ घूम रही है चीज़ें। जैसे कि मैंने बोला, लोग जो माया में छोड़े उसका रूट चक्रा तक ओपन नहीं है, कि उसे भी उसी तरह भटकते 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 उसे रूट का पता चलेगा। खूब भटकेगा कि वही कि मेरा फाउंडेशन कौन है, क्या मेरे माँ बाप है, या मेरा गांव शहर है, या मेरा देश है, या मेरे पॉलिटिशियंस हैं, कौन है मेरा फाउंडेशन, या सब का इस एग्जिस्टेंस का रूट कहाँ है। तो आप अपने बॉडी को देखो ना भाई, अपने बॉडी में आप समझोगे, जैसे बॉडी में है वैसे बाहर है, एज विद इन सो विदाउट। तो परमात्मा ने, अल्लाह ने हमारे बॉडी में चक्रास को बनाया कि हम बॉडी को ही समझ जाएंगे तो मैट्रिक्स से खुद को अनप्लग्ड कर देंगे। तो पहला है रूट चक्रा, कि रियलाइज करो भाई, मैं ग्राउंडेड हूँ मदर अर्थ से, बिल्कुल चप्पल उधर उतार के फेंक दिया हूँ भाई। सबके रूट का पता है मुझे, सबका फाउंडेशन एक है। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, एक मदर अर्थ में हम लोग रह रहे हैं। तो रूट को ओपन करो। उसके बाद है सैक्रल। सैक्रल में क्या भाई, इसी में है एज अबव सो बिलो। इसी में सारी चीज़ें हैं भाई, फीलिंग, इमोशन, प्लेजर, सारी चीज़ें। कि हम, वही मज़ा आ रहा है ना भाई, मज़ा आ रहा है जीने में, लेकिन हम मज़ा कैसे कर सकते हैं, उसका भाई कानून लागू है। एज अबव सो बिलो में ही भाई, यस, आपको चींटी से देखा जा रहा है, आप कुछ नहीं हो, बस आपके अंदर एक रूह है। और बाकी आप देखो क्या बन के हो, कैसे बन के हो, ये क्रिएशन कैसे है। तो रूट, ये
सैक्रल को अपने जागृत करो, देखो आप समझ जाओगे, आप झगड़ोगे नहीं माया से। और तीसरा जो है लड़ाई इसमें होता है सोलर प्लेक्सस। सोलर प्लेक्सस होता है ना भाई, इसमें लड़ाई होता है कि जैसे अब ये पठान मूवी आ गई जो गाना है बेशरम रंग, भगवा पे अब लोग विरोध कर रहे हैं। तो देखो भाई, जो भगवा कलर होता है ये इंडिविजुअलिटी का कलर होता है। सोलर प्लेक्सस इज ऑल अबाउट इंडिविजुअलिटी, और अभी उसी का टाइम है भाई इंडिविजुअलिटी को समझना। और सोलर प्लेक्सस में इंडिविजुअलिटी है तो इंडिविजुअल तो आप कुछ नहीं हो। देखो ट्रिपिंग पॉइंट, आप अकेले कुछ हो तो 3 फ्रीक्वेंसी मिल के ही भाई ये वर्ल्ड है। तो इसमें जो झगड़ा हो रहा है, तो अभी हम देख रहे हैं वर्ल्ड को भाई। अगर भगवा कलर, इसका इंग्लिश क्या होता है मुझे नहीं पता, ये अगर भाई हिंदू कम्युनिटी का कलर है या किसी कम्युनिटी का कलर है, तो देखिए कि भाई वर्ल्ड में क्रिश्चियन के कितने कम्युनिटी हैं, इस्लाम के कितने कम्युनिटी हैं, हिंदू के कितने कम्युनिटी हैं, सिख के कितने कम्युनिटी हैं, ज्यूस के कितने कम्युनिटी हैं। तो अलग अलग कितना करोड़ भाई मिलेगा। लेकिन ये उस बारे में नहीं है भाई। ये देखो इंसान का जो फ्रीक्वेंसी मिला सोलर प्लेक्सस। थर्ड, मणिपुर, हिंदी नाम मणिपुर कि मणि मिला। जिंदगी का जो फ्रीक्वेंसी मिला है, जैसे ये मेरा वीडियो है भाई, देखो 333 333वां वीडियो है, और इस नंबर पे ही भाई ज़्यादा मिस्ट्री हमें करना होता है। और आपका भाई देखो दिखाता है ये कि भाई अगर ट्रिनिटी देखोगे तो हिंदू के पास भी ट्रिनिटी है, इस्लाम के पास भी ट्रिनिटी है, क्रिश्चियन के पास भी ट्रिनिटी है, और वही अंधेरा है, वही डार्कनेस है, उसी से निकलना है। उसी से निकलोगे तो मैट्रिक्स से खुद को अनप्लग करोगे। तो भगवा कलर ना बुरा है, ना हरा कलर बुरा है, कोई भी कलर बुरा नहीं है। कलर हमने नहीं बनाया, कलर नेचर ने बनाया, प्रकृति ने बनाया। देखो भाई, ये भी सोलर प्लेक्सस का ही है। ये जो आप देख रहे हो सरसों का फूल, भगवा नहीं, ये येलो है, तो येलो भी सोलर प्लेक्सस का ही कलर होता है, और इससे तेल निकलता है। तो इसका फल देखो छोटा छोटा सा होता है, वही हम लोग छोटा से मिल के ही भाई ये वर्ल्ड है। सो थोड़ा माइंड को खुला रखें। सोलर प्लेक्सस को अपने सही करें। ये इंडिविजुअलिटी का कलर है, जो भी कलर है ये इंडिविजुअलिटी का जगह है। जानो कि एक इंडिविजुअल कुछ नहीं है, 3 मिल गई है, और ये 3 रहेगा ही। हम चले जाएंगे फिर हमारा बच्चा तुझवा सब आएगा, रहेगा ही। ये लाइफ का फ्रीक्वेंसी है कि रहेगा ही। सो ओपन करें अपने सोलर प्लेक्सस को। और चौथा चक्रा है भाई हार्ट चक्रा है, इसे भी ओपन करना ज़्यादा ज़रूरी है। वो इसको लोग ओपन क्यों नहीं कर रहे हैं? यहाँ 3 में ही कलर में लड़ रहे हैं कि हम हिंदू, हम मुस्लिम, हम सिख, हम ईसाई। तो यहाँ से जो ऊपर आओगे सोलर प्लेक्सस से सबको ये ढकता है कि नहीं भाई? दिल जो है हमारा, दिल तो अभी धड़क रहा होगा। और दिल का कौन सा कलर? देखो हमारे पूर्वज भी कितना अच्छा किए हैं कि दिल का कलर ही ग्रीन कर दिए हैं। तो क्या ये ग्रीन कलर इस्लाम है का है? सिर्फ मेरा वीडियो आप देखते हो सिर्फ ग्रीन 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 नेचर, ये इस्लाम का है क्या? या भगवा हिंदू है क्या? हिंदू का है क्या? क्या भाई क्या पढ़े लिखे हो। सो ये हार्ट का कलर है क्या? ग्रीन, कि हम प्यार करने के लिए फ्री है भाई। आप शहर वाले हो, अंबानी के बेटे हो, द थर्ड अलकमी, गाँव वाले से प्यार कर सकते हो तरीके से, पूरी दुनिया से प्यार कर सकते हो। और हमें इसी को क्लीन करना भी ज़्यादा ज़रूरी है। इसको क्लीन करना ज़्यादा ज़रूरी है भाई, अपने हार्ट को। और हार्ट का देखो ये सिर्फ धड़कता है और सबके लिए धड़क रहा है। ये किसी को जज नहीं करता है, ये सिर्फ फील करता है, ये सोचता भी नहीं है। और ये हमारे माइंड से भाई 5000 गुना ज़्यादा पावरफुल है। इसका जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी है इससे बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। यस, क्योंकि ये सिर्फ फील कर सकता है भाई। दिल सिर्फ फील करता है, दिमाग फील करता है, दिमाग सोचता है, एनालिसिस करता है, लेकिन ये सिर्फ फील करता है, ये सोचता है, ये फील करता है, ये वाइब्रेट करता है। So love is the frequency of life, love is the bridge between us, love is the energy of life। तो जानो कि
आप सबसे प्यार करने के लिए फ्री हो। आप इंडियन हो तो पाकिस्तानी को खिलाफ बोलोगे तभी देशभक्त नहीं होगे भाई, वो भी आप ही का धरती था। सो एक धरती में आओ, सबसे प्यार करो, पूरा संसार ही हमारा फैमिली है। यहाँ पे तो भाई यहाँ पे ये जगा देगा, यस ये अनप्लग करवा देगा। ये है क्या भाई, थ्रोट चक्रा। देखो थ्रोट चक्रा, देखो आज आप लोग को मैं पूरा मिस्ट्री ही करवा देता हूँ। आज ही आप अनप्लग कर लोगे खुद को मैट्रिक्स से। ये है क्या भाई, थ्रोट चक्रा, विशुद्ध चक्र। विशुद्ध मतलब विशुद्ध करना। इसको इस्लाम में बोला जाता है हलाल करके खाओ कोई भी चीज़ को। सोलर प्लेक्सस आपने देखा, इसे बुलाता है ना भाई, यहाँ बाबा का देखते होंगे आप त्रिशूल। तो देखो ये हर तरफ है, फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइफ। तो बाबा को भी कौन यहाँ ख़त्म किया, मोहम्मद साहब, प्रॉफिट मोहम्मद रो का। तीनों सब एक ही चीज़ है, देखो सब हम में ही है। जैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम का नाम सुना होगा भाई। जो ज्यूस लोग हैं वो मानते हैं कि हाँ परमात्मा अल्लाह एक है, लेकिन वो बोलते हैं जो मेरा प्रॉफिट है वो है मोसेस, कि वो ट्रिनिटी में समंदर को फाड़ दिए थे। लेकिन फिर थमना भी तो वो भी ज़रूरी है। जैसे बाबा को बोला था द लॉर्ड ऑफ डिस्ट्रक्शन, कि मालिक वो डिस्ट्रक्शन को तबाह करने वाला। जैसे कि चीज़ें हुई हमारे माइंड में, हम खुद को तबाह कर रहे हैं, मतलब उस वर्ल्ड को, ओल्ड वर्ल्ड को हमारा माइंड में हम खुद तबाह कर रहे हैं, उसे डिस्ट्रॉय कर रहे हैं कि नहीं भाई वो ओल्ड वर्ल्ड, हम लोग सेपरेशन, हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी, बिहारी, झारखंडी, ये वो नहीं चलेगा। उसी का हिसाब किताब ये करती है यहाँ थ्रोट। तो यहाँ से फिर थमे, यहाँ थमे एक धरती में भाई, 4 में हार्ट चक्रा में, कि सारा संसार हमारा फैमिली है। और फिर यहाँ पे थोड़ा जो झगड़ रहे थे कि नहीं हम हिंदू हैं तो मुस्लिम से क्यों प्यार करेंगे, हम मुस्लिम हैं तो हिंदू से क्यों प्यार करेंगे, वो सब चीज़ें लड़ रहे थे। तो यहाँ पे जो है ख़त्म करता है। ऐसे बाबा का भी 3 है, फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइफ। तो वो उसको देखोगे यहाँ पे आके विशुद्ध ब्लू, यहाँ पे ब्लू होना। इसका कलर भी है क्या, थ्रोट चक्रा का ब्लू, आप देख लेना ब्लू है। तो यहाँ ब्लू होने का मतलब जो स्काई देखते हैं ना भाई, उस ऊंचाई में जाके ये ब्लू होता है। वही तो मैंने बोला कि जैसे बॉडी में है वैसे वर्ल्ड में है। तो यही जो दिखाता है भाई, यही दर्शाता है एवरीथिंग इज कनेक्टेड। ये हमारा थ्रोट, जैसे हमारे रूट से लेके यहाँ तक जो चीज़ें हैं ये कनेक्टेड है, सेपरेट नहीं है। हमारा हार्ट, हमारा नाभि, हमारा और भी नीचे का जो भी चीज़ है, सब कुछ कनेक्टेड है। और यहाँ पे आके हमें विशुद्ध करना इसलिए होता है कि 3 का औकात 5, योद्धा, वॉरियर। अब बाकी ये जो देख रहे हो ये मैनिफेस्टेशन, दर्पण, मिरर, आप जो मुझे देख रहे हो अपने ही एक रूप को देख रहे हो। सो ये जो विशुद्ध करना होता है भाई, हमें यहीं पे रियलाइज होता है हमें हर एक चीज़ कनेक्टेड है। ये तो हमारे बॉडी में आप देख रहे हो, अपने बॉडी में देख रहे हो, लेकिन आप वर्ल्ड में जहाँ तक देख रहे हो, आप वहाँ कट्टर हिंदू हो, भाई मुस्लिम है, देख रहे हो हम दोनों कनेक्टेड हैं, एक ही हैं। वर्ल्ड में है चीज़ें भाई, रंग बिरंग के फूल हैं, सरसों का भी फूल है, उधर आम का भी पेड़ है, लेकिन हम सब एक हैं। और यहाँ पे हमें विशुद्ध करना होगा कि हम सबसे हैं। यस, जहाँ तक अभी के टाइम में आप देख रहे हो, एक ही सन को देख रहे हो भाई, सब एक सन को देख रहा है, एक चांद को देख रहे हो, सब एक चांद को देख रहा है। अब तो आप ये भी रियलाइज़ कर ले रहे हो कि एक ही धरती है, अमेरिका का भी धरती एक, दुबई का भी धरती एक, भारत का भी धरती एक, पाकिस्तान का धरती तो एक ही था। ये तो आप नॉन में जान रहे हो कि हाँ भाई पाकिस्तान पहले अपने देश था, अपने धरती में ही था। तो यहाँ पे हमें विशुद्ध करना होगा भाई, मैट्रिक्स से अनप्लग करने के लिए। तो यहीं पे आपको धरा गया है, यहीं पे प्लग्ड है, यहीं पे आपको इनऑर्गेनिक फोर्स, माया, पॉलिटिशियंस, गवर्नमेंट नामक चीज़, ये वो कि तुम इतने का खाए हो, तुमको यहाँ पकड़ेंगे, यहाँ पे पकड़ा गया है। तो आप ये इसको थ्रोट आपका जब ओपन होगा भाई, ये विशुद्ध चक्रा जब आपका ओपन होगा, तो आप यहाँ से बूम अनप्लग्ड हो जाओगे। आपको रियलाइज हो जाएगा, यस, आपको सही नॉलेज, सही ज्ञान, सब कुछ मिल जाएगा। सब वही परमात्मा के तरफ से मिलेगा, अल्लाह के तरफ से मिलेगा, कि उसने वो ऐसा बनाया ही है कि वही सबसे हम कनेक्टेड हैं। तो यहाँ आके विशुद्ध कर दो, तो आप अनप्लग्ड हो गए। फिर ये है 6 चक्रा में आओ, ऐसी जो है फर्स्ट आई, ये दिखाती है सब कुछ। यही है डिवाइन फेमिनिन, नंबर 6 पे ही आया भाई 6 चक्रा। 26 जनवरी को कानून लागू हुआ
आने वाला 6 फरवरी को भाई क्या नाम था, लता मैम गई कि जितना भी जो है, जो भी चीज़ें हैं, 3 है 4 है, जितने भी बाबा है, जो भी मैस्कुलिनिटी है, सब कहाँ है? डिवाइन फेमिनिन में। डिवाइन फेमिनिन में तो हम सब फेमिनिन ही है। फेमिनिन में ही भाई मैस्कुलिन एनर्जी है। ये क्या है? मस्तक मणि है। मैं हंसती मुस्कुराती गुनगुनाती मस्तक मणि हूँ कि हमेशा रहेगा ज़िंदगी, हम हमेशा रहेंगे। वी आर स्पिरिचुअल बीइंग्स, हमेशा रहे भी हैं। यस, और वैसे ही आके यहाँ विशुद्ध करके गए हैं और वैसे ही आ रहे हैं। वी आर शॉल, शॉल हमारे बॉडी में नहीं है, वी आर शॉल ह्यूमन बॉडी हमें मिला है। तो ये 6 चक्रा भाई अभी वर्ल्ड का ओपन हो रहा है। कोरोना वायरस, पैंडेमिक, ये सब चीज़ें जो हुई पूरे कलेक्टिव लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे, अब लोग वही जाग रहे हैं कि मैट्रिक्स आपको दबोच के रखा है, आप वही मैट्रिक्स के दल्ले बन गए हो, आप मैट्रिक्स के गुलाम बन गए हो, आपको अपने सही मालिक का पता नहीं है। तो ये डिवाइन फेमिनिन जब आपकी ओपन हो जाएगी, रियलाइज़ कर लोगे, तो आपको ट्रू मालिक का पता चलेगा। यस, यहाँ से ये ओपन होना ज़रूरी है। जैसे कि मेरे माँ बाप भी मेरे मालिक नहीं है, सेम टू यू, हम सब के मालिक एक हैं। सो इसे भी ओपन करें। अब लास्ट चक्रा है हमारा क्राउन, जो है देखो भाई आपका पहना ये टोपी, ये परमात्मा ने, अल्लाह ने पहनाया है ये टोपी यह है क्राउन चक्रा। तो यहीं पे भाई किंग एंड क्वीन है, यहीं पे सियाराम है, यहीं पे रजिया सुल्तान है, और सब अपने अपने कहानी का है। और ये प्रिंसिपल भी है, 7वां हर्मेटिक प्रिंसिपल, द प्रिंसिपल ऑफ जेंडर। तो सारे चीज़ें होने के बाद आपको ये क्राउन मिला कि आप ही हो किंग एंड क्वीन। और यहीं पे जो क्राउन चक्रा है यही आपका खुलेगा। ये कैसा होता है? बूम, ऐसा सा बिल्कुल आपको रियलाइज होगा कि आप अकेले हो और पूरा कायनात, पूरा मैनिफेस्टेशन से आप कनेक्टेड हो। मकड़े का जाला ही समझ लो कि आप एक मकड़ा हो और पूरे वर्ल्ड से कनेक्टेड हो, वही आपका चारा है। तो जब इसे हिंदी में अच्छा नाम बोला जाता है ब्रह्मस्त्रार चक्रा। तो ये था प्लग्ड, तो अनप्लग्ड होके फिर यहाँ से प्लग्ड करो। यस, मतलब चीज़ें को जान जाओ। मैं जो बोलता हूँ 3D वर्ल्ड में हम लोग जी रहे हैं, 5D ये कॉन्शियसनेस का जगह है। यस, रहना तो 3D वर्ल्ड में ही है, ये वर्ल्ड ही माया है, इल्यूजन वर्ल्ड है। लेकिन उसमें एक रियल वर्ल्ड है ना, जो आपने अपने अंदर बनाई है। द ओनली रियल वर्ल्ड इज़ द वर्ल्ड विद इन योर सेल्फ, और आप उसी वर्ल्ड के किंग या क्वीन हो। तो ये ब्रह्मस्त्रार जब आपका ओपन हो जाएगा तो आप किससे प्लग्ड होगे भाई? रोशनी से। जिस भी लैंग्वेज में जो भी बोले हो, परमात्मा, अल्लाह, ऑलमाइटी गॉड, वाहेगुरु, उस रोशनी से आप प्लग्ड करोगे खुद को। फिर आप बिल्कुल गाइडेड हो, जैसे मैं गाइडेड हूँ, बिल्कुल भाई माया से अनप्लग्ड होके अपने लाइफ को एक्सपीरियंस कर रहा हूँ। यहाँ मेरे ज़िंदगी में कोई सेपरेशन नहीं है। यस, मुस्लिम होके भी हिंदू से कोई सेपरेशन नहीं है, इंडियन होके भी पाकिस्तानी से कोई सेपरेशन नहीं है, कहीं से कोई सेपरेशन नहीं है। वननेस से, वननेस इज़ द अल्टीमेट ट्रूथ ऑफ द यूनिवर्स। हम सब एक हैं, हम सब कनेक्टेड हैं, सबसे बड़ी बात। एंड अंत में लव विन्स, प्यार ही जीतता है। सो आई एम टोटली अनप्लग्ड फ्रॉम द मैट्रिक्स। सो जैसा वीडियो था, अगर आप यहाँ तक देखे हो तो मुझे लगता है बहुत ही क्लैरिटी आया होगा, बहुत ही क्लियर हुआ होगा। जैसे भी भाई एक्सप्लेन किया, जो भी टूटा फूटा लैंग्वेज था, भाषा था, लेकिन रेजोनेंस मैटर्स होगा, वही मायने रखता है। और यही है भाई, आप खुद ही समझ के अनप्लग्ड कर सकते हो खुद को। मैट्रिक्स आपके माइंड में ही क्रिएट किया गया है। ऑल इज माइंड, यूनिवर्स इज मेंटल में ही जाना फर्स्ट में, कि हम माइंड में रह ही रहे हैं। बॉडी ही हमारा सबकॉन्शियस माइंड है, ये खुद एक बायोलॉजिकल मैट्रिक्स है हमारा बॉडी। ये जो देख रहे हो ये भी एक मैट्रिक्स है। देखो नेचर का मैट्रिक्स है, कितना हल्का फुल्का। हम लोग किस मैट्रिक्स में फंसे हैं आप भी जान रहे हो, तो उससे निकलना ज़्यादा ज़रूरी है। सिस्टम, जो पुराना सिस्टम था वो अपडेट हो रहा है,
वो क्रैश हो रहा है जो पुराना था, और हम सिस्टम के जो गुलाम बन गए थे। हमें रियलाइज़ हो रहा है कि हम किसके गुलाम हैं, हम परमात्मा के, अल्लाह के गुलाम हैं। उन्होंने हमें एक्सपीरियंस करने के लिए दिया है कि हमें अच्छे से एक्सपीरियंस करना है, सबके साथ एक साथ रहना है, और प्लैनेट अर्थ के भाई एनर्जी, फ्रीक्वेंसी एंड वाइब्रेशन को ऊंचा उठाना है। सो आई होप कि आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा। और ये मेरा देखो सबसे मेन बात 333वां वीडियो है, 333 मैजिक 333 कि ज़िंदगी एक बार मिली है। इस मैनिफेस्टेशन को, वहाँ की हम लोग इन्फिनिट हैं, इटर्नल्स हैं। तो 333 का वाइब्रेशन आपको भाई दे रहा है, कह रहे भाई आपका आ रहा है 10 का चेतना लेके। ये हर जगह है परमात्मा, अल्लाह, वो आपको जान रहे, हमें जान रहे, हर चीज़ों को जान रहे। तो डरो नहीं, वर्ल्ड डिजिटल है, आओ अपना विजन लेके शेयर करो। सिंपल, फ्री होके ज़िंदगी को जियो। क्लियर हो गया होगा। अगर नहीं हुआ है, कुछ चीज़ें रह गई है, तो आप कमेंट कर सकते हो कि भाई ये चीज़ें समझ में नहीं आया या इसे थोड़ा क्लियर करो, उस पर वीडियो बना दूंगा। कोई और टॉपिक है उसे भी आप कमेंट कर सकते हो। और बाकी के लिए भाई जाता हूँ, अच्छे से रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, एक दूसरे से प्यार करें। हम सब एक हैं। वन लव, पीस बी अपॉन यू। 1 2 3 3 जलेबी का पेड़। और ये देखो पड़ती खेती, ये झंझट वाला खेत है। इसमें देख रहा हूँ गांव का ये खेत है, देख रहे हो, खेती इस पे नहीं होता है। इस पे एक जादव, एक बधिया में झंझट है। तो ये बचपन से ही देख रहा हूँ, ये पड़ती है, मतलब यहाँ खेती ही नहीं होता है। और इस पे देखो 3 जलेबी का पेड़ था कि वही 3, ये फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइफ है भाई। और ये जलेबी का पेड़ क्या सिखाता है, महाभारत, यस 5। और वहाँ पे देखो छठ घाट है मेरे गांव का, यहाँ पे छठ घाट मनाया जाता है। बिहार की एक छठी मैया होती है, तो वही छठी मैया 6 द डिवाइन फेमिनिन, वो भी आपके अंदर है। तो वो सारे मैस्कुलिनिटी को सिखा सकती है कि शन जो है, यस, ये शन सबको बूम, उसके नज़दीक जा पाएगा भाई कोई, बूम है। तो उसी का मतलब है कि रोशनी ही हमारा मालिक है, ये शन हमारा मालिक नहीं है। रोशनी, रोशनी को समझना है कि रोशनी क्या है। स्केप कर लोगे आप माया को। और यहाँ देखो, ये मेरे लिए दिया है, मैं कभी फ्यूचर में महत्व बताऊंगा। इसके जड़ से ही देखो 2 निकला हुआ है, देख रहे हो, जो मेन, इसे टहनी नहीं बोल सकते हैं, ब्रांच 2। कि दोनों तरफ, मतलब ज्वालिटी, नेगेटिव पॉजिटिव, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, शैतान भगवान, एंजल डीमन, तो वो 2 निकला हुआ, वही दिखाने के लिए कि भाई सबको शन ढक करके रखा है, सबको। सो वननेस एक अल्टीमेट ट्रूथ है। तो वही जो हमारा थर्ड आई है, उसे ओपन करना ज़्यादा जरूरी है अनप्लग्ड होने के लिए मैट्रिक्स से।